अगर आप भी एक वीडियो एडिटर हो तो आपको साउंड इफेक्ट्स, आइकन्स या फिर स्टॉक वीडियोस एंड इमेजेस ये सब की जरूरत तो पड़ती होगी। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ ये सारी चीजें आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। सबसे पहला वेबसाइट है हमारा फ्लैट आइकन्स। यहाँ से आप आइकन्स एंड एनिमेटेड आइकन्स ये दोनों चीजें फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। एंड दूसरा वेबसाइट है हमारा पिक्साबे। यहाँ से आप स्टॉक वीडियोस एंड साउंड इफेक्ट्स एंड इमेजेस बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हो। एंड इसके बारे में आपको डिटेल वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में डिटेल टाइप करो एंड मुझे फॉलो कर लो। आपके डीएम में लिंक ऑटोमेटिकली चला जाएगा डिटेल वीडियो का।